चैनल। आज हम जा रहे हैं खतरनाक सी राइड पे, और भी भाई लोग आने वाले हैं तो उनके पास चलते हैं पहले। तो गाइस चलते हैं, पहले पेट्रोल डलवाते हैं, उसके बाद भाई लोगों से मिलने चलते हैं। अभी करीब में पहले वहाँ चलते हैं। टायर स्लिप हो रहा है, बैठ यार, क्या बैड है। टायर स्लिप हुआ था इसके, ऐसा स्लिप हो रहा है। अरे भाड़ अच्छा नीम वाली चौक कहाँ पे? नीम वाला चौक पता है, इसके ये गली है कि कोई दिख रहा है ना, वो जो लगा हुआ सामियाना। हाँ हाँ उसके सामने ये गली है, उसके वही है। A few moments later. सो गाइस भाई लोग चले गए, मैं बहुत लेट हो गया था गाइस। लो कोई बात नहीं, अगली बार राइड की प्लानिंग करेंगे तो ज़रूर टाइम से पहुंचेंगे। चलो गाइस अब चलते हैं, अकेले ही राइड करते हैं, कोई बात नहीं।
यूट्यूब पे। क्या नाम? हाँ जी, क्या नाम तो? लोधवाल राइडर। लोधवाल राइडर। नोएडवाल, NOID। नहीं, लोधवाल लोधवाल। हाँ लोधवाल। सर्च करने पे आ जाता है। आ जाता है, यही वाली स्कूटी दिख जाएगा। लोधवाल राइडर इतना लिखना आ जाएगा। नोएडवाल पटना का होता है कि नाम सर्च करने पे नहीं आता? क्या चीज़? पटना का होता है ID, हाँ, नाम सर्च करने पे नहीं आता। नहीं आता। कितने का पड़ेगा? चलो, अभी तो स्टार्ट ही किया है, अभी 1 हफ्ता ही हुआ है। हाँ, ये तुम्हारी आईडी क्या है तो बताया। सोच रहा हूँ स्टिकर लगवा लूँ, इस जगह पे स्टिकर लगवा लूँ यूट्यूब चैनल का। हम भी स्टार्ट करेंगे ब्लिंकिट का ब्लॉग। अच्छा। सब्सक्राइबर पूरा हुआ 15,000 प्लस है मेरा। अच्छा। स्टार्ट करेंगे, कुछ और कंटेंट डाल रहे थे, जब डिलीट अच्छा। करेंगे आप ब्लॉगिंग का। देखो भाई, ये गाड़ी खत्म हो गई। बहुत गाड़ी हो गई। चलाओ भाई चलाओ। क्या पागल, ऑटो वाले पागल हो गए भाई। ऑटो वाले पागल हो गए, सही में जेन्युइन पागल हो गए। बताऊँ एक बार, देख लो। अपना जाएगा पीटा। अब जाएगा पीटा। बहुत लंबी जाम है, कैसे निकालूंगा? जाम देखो भाई। वो देखो यार, क्या चल रहा है गाड़ी में। पागलों की फौज है ये। भाई पुलिस वाले देखा तुमने? भाई देख रहे थे मेरे को, बैठ के चिल्लाते हुए। भाई बस वाला पागल है, पेले जा रहा, पेले जा रहा, रुक ही नहीं रहा है। भाई सब यूटर्न ले लेते हैं, घर की तरफ लेते हैं यार, बहुत टाइम हो गया। फ़ोन भी आ रहा है। वो क्या दिखता है? क्या चीज़? वो क्या दिखता है? सामने की वीडियो रिकॉर्डिंग हो रहा है।
बाय। मैं फेम चले नोट जितना चले यार का ने